सो गाइस हम पहुंच गए हैं जोधपुर। 9:40 का टाइम था, पूरे परफेक्ट टाइम पहुंच गई सुपर फास्ट हमारी। सो पूरी रात हम ट्रेन में सोए थे और फर्स्ट टाइम मैं जोधपुर आया, मेरे को तो पता भी नहीं बाहर कहाँ से निकलना है। सो ये रही हमारी सुपर फास्ट और साथ में कौन सी ट्रेन खड़ी है, भावनगर हरिद्वार। इस रूट का तो मेरे को आइडिया ही नहीं है भैया, हमारे डिपो की गाड़ियाँ नहीं है।